सुबह की ठंडी हवा चल रही है। पेड़ों से ओस टपक रही है। एक बड़े पेड़ के नीचे गोलू भालू खर्राटे ऐसे कि पूरा पेड़ हिल रहा है। ऊपर से चिंटू बंदर उल्टा लटका है और चिल्ला रहा है, ओए गोलू, उठ जा मेरे बुजुर्ग दोस्त। जंगल में सूरज घूमने निकल गया और तू अभी भी स्नूज मोड पे है। कसम से तेरी नींद और सरकारी काम दोनों का कोई भरोसा नहीं। चिंटू भाई, तेरी आवाज से तो सूरज भी वापस बादल में चला जाए। एक दिन चुपचाप भी जिया कर। पुराने स्पीकर, इतने साल हो गए, मॉर्निंग में थोड़ी शांति दे दिया कर। हड्डियां दुखती हैं अब। अबे दादा, बचपन से तेरी यही लाइन सुन रहा हूं, हड्डी दुखती है, थक गया, आराम करने दे। पर जब खाने का टाइम होता है ना, तब तेरी स्पीड चीता से तेज हो जाती है। चल उठ, आज प्लान बड़ा है। पुराने दिन याद करेंगे, जंगल टूर करेंगे, शेरू से मिलेंगे, फुल नॉस्टैल्जिया मोड। अरे मेरे इमोशनल बंदर, तू ना नाटक कम किया कर, वरना रो भी पड़ेगा एक दिन पुराने दिन याद आ गए बोल के। चल ठीक है, उठ गया मैं। वैसे तू है तो परेशान करने वाला, पर सच बोलूं, तेरे बिना सुबह एकदम बोरिंग लगती है। अबे चलते फिरते पप्पू, तूने आज दिल खुश कर दिया। एक नंबर वाली लाइन गोली है, लिख लेता मैं अगर लिखना आता तो। चल पहले नाश्ता। तू जानता ही, एम्प्टी स्टमक वाला गोलू गुस्सैल गोलू। फिर मत बोलना कि मैंने तुझे पेड़ से नीचे फेंक दिया। जंगल गवाह है, गोलू भूखा हो जाता है तो पूरा भालू नहीं, फुल टाइम भूकंप बन जाता है। दोनों चलते चलते एक खुली जगह पर पहुंचते हैं। मिट्टी, पुरानी लातों के निशान, पेड़ पर खरोचे। ओहो, ये जगह तो वही है भाई। यही तू बचपन में कीचड़ में ऐसा फिसला था कि लगा कोई स्टंट मूवी की शूटिंग चल रही है। अबे मत याद दिला वो दिन। तूने ही तो पीछे से आजा रेस लगाते हैं बोल के मुझे धक्का दिया था, और फिर जब मैं मुंह के बल गिरा, तू पेड़ पे चढ़ के हंस हंस के पगला गया था। अरे भाई, तू गिरा तो ऐसे था जैसे स्लो मोशन में कोई एक्शन सीन चल रहा हो। फिर तू खड़ा होके बोला, मैंने स्टंट जानबूझकर किया। अब बता, इतना बड़ा झूठ बोलने का हक सिर्फ पुराने यार को ही होता है ना? हाँ भाई, तेरे अलावा कोई और होता तो मैं उसी टाइम पकड़ के पटक देता। तू बचपन से ही मेरा कॉमेडी चैनल था। सुन, चाहे कितना भी टाइम निकल जाए ना, ये जगह, ये मिट्टी, ये सब बस अपनी लगती है। जैसे हमारी दोस्ती, पुरानी पर फ्रेश। बिल्कुल भाई, ये जगह हम तीनों की यादों से भरी है। तू, मैं, शेरू। तभी अचानक दाई तरफ की झाड़ियों में से खड़खड़ खड़खड़ खड़ की जोरदार आवाज आती है। अबे गोलू, ये वही वाली आवाज नहीं लग रही जो बचपन में सुन के तू बोला था, मैं तो यहीं मर जाऊंगा, भूत आ गया। अबे तू भी ना, हर डरावनी चीज मुझे ही याद दिलानी होती है क्या? लेकिन हाँ, आज भी ये आवाज सुन के दिल की धड़कन थोड़ी बढ़ रही है। तू आगे जा, तू एजाइल है, मैं हैवी हूं भाई। वाह रे शेर दिल भालू, सारा खाना तू खाए और डर मुझे आगे भेज के फेस करना पड़े। ठीक है, जा रहा हूं। अगर मैं मर गया ना, तो मेरे नाम पर जंगल में स्टैचू बनवाना। झाड़ी हिलती है। अचानक से खरगोश चंपू कूद कर आता है। अबे ओ पुराने वायरल क्लिप्स, फिर डर गए क्या? बचपन से तुम दोनों की हालत नहीं सुधरी। झाड़ी हिलते ही तुम लोग ऐसे डरते हो जैसे किसी ने एग्जाम पेपर दिखा दिया हो। चंपू, तेरी ये अचानक एंट्री ना एक दिन दिल का दौरा दे देगी। तू बचपन में भी यही करता था, झाड़ी से कूद, भू बोल और हमारी जान निकाले। सुन चंपू, अगर तू हमारा बचपन वाला दोस्त न होता तो तेरी आज ऐसी दावत बनती कि पूरा दिन गाजर नहीं देखता तू। अरे भाई, यही तो अपनापन है। किसी अनजान को तो मैं डराऊं ही नहीं। मजाक तो पुरानों पर ही अच्छा लगता है ना। तुम दोनों जिंदाबाद हो, तुम्हारी दोस्ती जिंदाबाद हो। चल चल, बहुत भाषण दे दिया। आजा हमारे साथ जंगल टूर। आज हमने पूरा पुरानी यादें रिफ्रेश डे रखा है। फिर से वही गैंग एक्टिव, गोलू, चिंटू, चंपू। शेरू की भी कमी है, चलो उससे भी मिलते हैं। तीनों जंगल के अंदर गहराई में चलते हैं। ऊपर से धूप पत्तियों के बीच से छन रही है। भाई याद है बचपन में हम बोलते थे कि पत्तियों के पीछे कोई टीवी लगा है जिसमें आसमान चल रहा है। हारे, और गोलू बोलता था कि मैं एक दिन उस टीवी के ऊपर चढ़ जाऊंगा। अबे तू तो अभी तक पेड़ की आधी ऊंचाई तक ही जाता है। देखो भाई, मेरी हाइट पे मत जाओ,
मेरी दोस्ती का लेवल देखो। सारी जिंदगी तुम लोगों की बकवास झेल रहा हूं, इससे बड़ी तपस्या क्या होगी। इसीलिए तो तू अपना भाई है। दुनिया बदल गई, सीजन बदल गए, बरसात गई, सर्दी आई, पर तेरी शांत नेचर, मेरी बकबक और चंपू की बेवकूफी, सेम टू सेम। सच्ची बात भाई, आजकल कौन इतना सालों तक दोस्ती निभाता है। लोग तो छोटा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए तुरंत ब्लॉक कर देते हैं। हम लोग ओल्ड स्कूल हैं भाई। हम लड़ते भी हैं, झगड़ते भी हैं, पर दूरी नहीं रखते। यही तो अपनापन वाला रूल है। अचानक दूर से एक भारी पर टूटी सी दहाड़ सुनाई देती है। सुन, ये नॉर्मल दहाड़ नहीं है। ये वही टोन है जिसमें शेरू बचपन में गिरने के बाद रोता था, मैं नहीं खेलूंगा अब। हाँ भाई, मुझे भी वही लगा। ये गुस्से वाली धार नहीं है, ये दुख वाली है। चल जल्दी चलते हैं, कहीं हमारे पुराने राजा को सच में मदद की जरूरत हो। झाड़ियों के बीच शेरू बैठा है। उसकी पूंछ कांटों में बुरी तरह फंसी हुई है। आंखों में पानी, मुंह में दर्द। उफ, ये कांटे निकल नहीं रहे। आज तो राजा की इज्जत ही मिट्टी में मिल रही। कोई है? ओए शेरू, आवाज तो तेरी अभी भी हुई है, पर हालत देख के लग रहा जंगल का राजा आज पेशेंट बन गया है। अरे ओए, गोलू, चिंटू, चंपू, हवे तुम लोग? इतने दिनों बाद दर्शन दिए और आते ही मेरी ऐसी हालत देखनी पड़ी तुम्हें। शर्म आ रही है यार। गोलू कांटा निकालता है। शेरू आह करके चिल्लाता है, फिर तुरंत चुप। ओह, पर अब सुकून है। भाई तुम तीनों ने फिर से जान बचा दी हमारी। बचपन में भी तुमने ही मुझे दलदल से निकाला था, याद है? हाँ भाई, और तू बोला था तुम लोग ना होते तो मैं गया था। आज भी वही हाल है। लगता है तेरी जान ऑफिशियली हमारे भरोसे रजिस्टर्ड है। आज अगर तुम लोग ना आते तो शायद मैं पूछ के साथ साथ अपना हौसला भी खो देता। तुमको देखकर याद आया, मैं राजा बनने से पहले तुम्हारा दोस्त बना था, और वो रिश्ता बिगर है। दोस्ती में ना स्टेटस देखना चाहिए, न ताकत, न पैसा, न रंग रूप। बस दिल देखो। दिल मिले तो जंगल भी घर लगने लगता है।